क्या आप जानते हैं भारत में एक ऐसी भी ट्रेन है जिसे रास्ता देने के लिए राजधानी, शताब्दी और दुरंतो जैसी ट्रेनों को भी रोक दिया जाता है, और तो और इसे रास्ता देने के लिए वंदे भारत जैसी ट्रेनों को भी रुकना पड़ता है। ये ट्रेन कौन सी है, चलिए जानते हैं। भारत में जिस ट्रेन को सबसे ज्यादा महत्व दिया जाता है वो ट्रेन है राजधानी एक्सप्रेस। उसके बाद शताब्दी एक्सप्रेस जैसी ट्रेनों का नाम आता है। लेकिन एक ट्रेन ऐसी भी है जिसके लिए इन ट्रेनों को भी रुकना पड़ता है। एक्सीडेंट रिलीफ मेडिकल ट्रेन भारत की ऐसी ट्रेन है जिसके लिए सभी ट्रेनों को रोक दिया जाता है, क्योंकि इस ट्रेन का इस्तेमाल ट्रेन हादसों की जगह पर मेडिकल सुविधाएं पहुंचाने के लिए होता है। आपको क्या लगता है सबसे पहले किस ट्रेन को महत्व दिया जाना चाहिए, कमेंट में